9 मुहर्रम को पंजाब भर में तूफानी बारिशों की पेशगोई। खबर शामिल करते हैं चौधरी अशरफ जट की इस रिपोर्ट पर। प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी (PDMA) ने कहा है कि 8 और 9 मुहर्रम को पंजाब भर में तूफानी बारिशों के इम्कान हैं। तर्जमान PDMA के मुताबिक पंजाब के मुख्तलिफ अजला में आज रात भी शदीद बारिशों का इम्कान है। उन्होंने कहा कि जुलूसों के इंतजामिया मौसमी शिद्दत मद्देनजर रखकर हिफाजती तदाबीर इख्तियार करें, बिजली के खंभों और तारों से फासला रखें। तर्जमान का कहना है कि खस्तार छतों के ऊपर महाफिल के इनेकाद से गुरेज किया जाए। DG PDMA ने इरफान ने कहा कि दरियाओं, नदी और नालों की क्रॉसिंग से मुमकिन हद तक गुरेज करें। डेरा गाजी खान के पहाड़ी इलाकों में तूग़यानी का खदशा है। उनका यह भी कहना है कि 8 और 9 मुहर्रम को रेस्क्यू इदारे खास तौर पर अलर्ट रहें।